आज मैं बनाऊंगी बैगन की नई रेसिपी। और इस रेसिपी के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं 2 बैगन और लिए हैं 2 टमाटर और लिए हैं थोड़े से हरी मिर्च। यहाँ पर देखिए मैंने बैगन को 2 टुकड़ों में कट कर लिया है और टमाटर के सामने का हिस्सा हटाकर उसमें मैंने कट लगा दिए हैं। और कढ़ाई में मैंने डाल दिए हैं ढेर सारा तेल और इसमें मैं डाल दूंगी बैगन को और डाल दूंगी साथ में टमाटर और हरी मिर्च। हरी मिर्च जल्दी फ्राई हो जाते हैं इसलिए हरी मिर्च को मैं पहले निकाल लूंगी। और बैगन को जब इसमें हल्का देखिए गोल्डन कलर आ जाएगा तब तक मैं फ्राई कर लूंगी। बैगन भी अच्छे से पक चुके हैं तो बैगन और टमाटर को भी मैं निकाल लूंगी। और इसके लिए चाहिए ये देखिए थोड़े से लहसुन मैंने फ्राई किए हैं और थोड़े से सूखी लाल मिर्च। इधर मैंने लिए हैं हरा धनिया और ले लिए हैं प्याज। इन सबको साथ में मैं कट कर लूंगी। डाल दूंगी नमक और डाल दूंगी सरसों का तेल। इन सबको मिक्स कर लूंगी। बन गई हमारी नई स्टाइल से भरता रेसिपी। प्लीज दोस्तों अच्छा लगे तो सब्सक्राइब